अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। आज मेरे दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह मैं पहुंचा हूँ, बहुत दूर मेरे भी पहुंचा हूँ। आज पिछले बार मैंने आपको इस मंडी का विज़िट कराया था। चलो मैंने कहा यार दोबारा उस मंडी पे जाता हूँ, दोबारा उस मंडी के क्या रुझान है, दोबारा वही हालात हैं जहाँ उससे ऊपर है या नीचे है। सारी बात मेरे भी आपको तफसील से आपको बताऊँगा। वीडियो सिर्फ आपने मुकम्मल आपने मेरे दोस्त और वीडियो तक देखनी होगी। यहाँ के रेट ओरिजिनल मैं आपको रेट बताऊंगा। यहाँ के रेट ओरिजिनल क्या है, सिर्फ मुंद्रे छत्र 2025 की कुर्बानी के लिए मैं आपको दिखाऊंगा। सारी तफसील मैं पूछ के आपको बताऊंगा। मालिक से रेट पूछूंगा, मालिक से रेट आपको ओरिजिनल निकलता है। अगर मैं आपको अपनी तरफ से रेट बता दूंगा, जब लोग आपको अपनी तरफ से रेट बता देते हैं ना, वो रेट ओरिजिनल नहीं होता, वो फेक होता है। यहाँ से आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको चीज़ें दिखाता हूँ। काफ़ी दोस्त कह रहे हैं यूसुफ भाई रेट हमें कंफर्म करें और हमें पता चले हमें ख़रीदारी कब करनी चाहिए। ईद के पहले ख़रीदारी करनी चाहिए या बाद में ख़रीदारी करनी चाहिए। देखिए मेरे भैया ना, अभी चल रहा है कुर्बानी का सीज़न चल रहा है। हर बंदे की तवज्जो जो है ना, वो कुर्बानी वाले सीज़न लगाने के लिए तवज्जो दे रहे हैं। बाकी इनका जो रेट मैं आपको सुनाता हूँ और पूछ के बताता हूँ इनकी क्या डिमांड करते हैं। बाकी हर जगह का अपना रेट होगा और लेना तो नसीब की बात है। अगर मेरे पास आना चाहता है, मेरे भी 200 रुपये 300 रुपये सॉरी मैं इनाम लेता हूँ फी जानवर का, मंडी से ख़रीदारी करा दूँगा। लेकिन अगर मेरे को मुंद्रा कोट फार्म पर आप आएँ, इंशाल्लाह बेफिक्र हो के आए। आपको किसी भी तरह का आपको जानवर चाहिए, भेड़े चाहिए और छोटे मुंद्रे चाहिए, बकरियाँ चाहिए, हर कैटेगरी का हर तरह का अल्हम्दुलिल्लाह आपको जानवर मिलेगा। अच्छा मेरे भी सबसे पहले ना मैं आपको माशाल्लाह अकेला आपको जानवर आपको दिखा रहा हूँ। आपने वीडियो मुकम्मल देखनी होगी। कोशिश करूँगा मेरे दोस्त मैं आपको ना एक से बढ़कर एक आपको जानवर दिखाऊँ, अच्छी नस्ल आपको दिखाऊँ। आपके सामने देखें माशाल्लाह कैसा वाइट जानवर अल्हम्दुलिल्लाह, कक्का भूरा जानवर अल्हम्दुलिल्लाह खड़ा हुआ है। ऐसी चीज़ें मेरा दिल कहता है मैं आपको पूरी वीडियो में दिखाऊँ। इंशाल्लाह पूरी वीडियो में एक दूसरे से ना जानवर अच्छे होगा। वीडियो मुकम्मल देखें, हो सकता है कोई इसमें जानवर आपको पसंद आ जाता है, हो सकता है कोई आपकी सोच से ज़्यादा आपको सस्ता मुनासिब मिलता है मेरे भाई। आपके सामने है और ये मंडी का पूरे विजिट करूँगा। ये मंडी कहाँ की है, ये मंडी कब लगती है, कहाँ पर लगता है, सारे तो इस मंडी की ना आपको लोकेशन मेरे भी आपको बताऊँगा। वैसे नंबर मेरे मौजूद हैं, आप इन नंबर पर कॉल व्हाट्सअप करके आप पास दें। भाइयों से रेट वगैरह लेते हैं, मालूमात लेते हैं इनकी क्या डिमांड करते हैं, उम्र क्या बताते हैं। और दूसरी तरफ से मैं आपको इनका चेहरा दिखाता हूँ। दूसरी तरफ से आप जानवर देख लें माशाल्लाह, दोनों तरफ से बिल्कुल माशाल्लाह। और वाइट के अल्हम्दुलिल्लाह कार्गो भी है, कार्गो भी हो जाए, कराना चाहते हैं अच्छी बात है, खुद भी आ जाए। बाकी मालिक से रेट वगैरह लेते हैं कि क्या डिमांड करते हैं। भाई क्या डिमांड कर रहे हैं? हाँ जी 45,000 देना कितने का है? 40,000 का। और इनका आपके सामने मालिक डिमांड कर रहा है। उम्र कितना चाचू उम्र कितनी है? 4 महीने 4.5 4 तो 4.5 महीने अल्हम्दुलिल्लाह इनकी उम्र है। जानवर भी देखें माशाल्लाह बहुत नया क्वालिटी का अल्हम्दुलिल्लाह जानवर है। अच्छा उससे अलावा आपको छोटा ये भी जानवर अल्हम्दुलिल्लाह आपको दिखा रहा हूँ। ये चीज़ें मेरे भी आपने देखनी होंगी। बात छोटे बड़े की नहीं होती भाईजान, बात एक नस्ल क्वालिटी की होती है। ऐसी चीज़ें बहुत कम मिलती हैं, लेकिन ऐसी चीज़ें लेने वाले हज़ारों लोग तैयार बैठे हुए हैं। क्यों ना मैंने कहा यार मैं अपने दोस्तों को एक चीज़ अच्छी दिखाऊँ। आपने इनका नकोड़ा, आप इनका फेस मेरे भी आप ये चेक करें। ये चीज़ होती है मेरे भी, इनके नकोड़े फेस चेक किया करें। अगर ऐसे जानवर जितना भी चाहिए आप रब्ता करके आप आएँ मुंद्रा कोट फार्म पर, इंशाल्लाह आपको चीज़ें ऐसी मिल जाएगी। बाकी इनकी भी चाचू से कीमत लेते हैं, इनकी क्या कीमत करता है चाचू, क्या डिमांड करें इनकी? इसका लाखे का 40,000 देना कितने का चाचू? 35,000। माशाल्लाह जानवर देखें नया क्वालिटी का माशाल्लाह, डबल हड्डी में जानवर आ रहा है। टांगे वगैरह भी देख लें माशाल्लाह, चीज़ की पहचान भी कर, डी शेप में माशाल्लाह जानवर आ रहा है। कम अज़ कम ऐसे जानवर ना 300 kg वजन करते हैं। और ये जानवर भी चाहिए आप रब्ता करें। चाचू इनकी उम्र कितनी है? 3 महीने 3 महीने का जानवर है ये। अच्छा माशाल्लाह मेरे भी आपको ये जोड़ी भी आपको दिखा रहा हूँ। आप ये भी जोड़ी आपने चेक करना होगा। ये चीज़ें भी मेरे भी आपने देखने हुई। मुख्तलिफ जानवर आपको दिखाऊंगा, रैक भी आपको मुख्तलिफ आपको मिलेगा, नस्ल के मुताबिक मिलेगा। आज मंडी का पूछूंगा ये मंडी कहाँ पे लगी हुई है और क्या डेरा गादी कहाँ की मंडी है, कोई आसपास जो डेरा गादी कहाँ की लगती है, ये कौन सी मंडी है। सारे इस मंडी के मेरे भी आपको लोकेशन आपको पूछ के बताता हूँ। 2 जानवर अल्हम्दुलिल्लाह इनके पास खड़े हैं और ये 2025 की कुर्बानी के लिए है। 2024 की कुर्बानी के लिए ये बिल्कुल नहीं है। पूरी वीडियो में ना आपको 2025 की कुर्बानी के लिए आपको इंशाल्लाह आपको जानवर दिखाऊंगा। आप जानवर देखें, ये जानवर आपको इंशाल्लाह चाहिए आप रब्ता करें यूसुफ भाई से, इंशाल्लाह रब्ता करें। कार्गो हो जाएंगे, कार्गो का ये शेड्यूल होता है भैया, पेमेंट आपको पहले देनी पड़ती है। बाकी
बाकी बाज़ में यहाँ से रवाना करता हूँ। लेना देना भाईजान नसीब की बात है, जो आपका दिल करे आप उसी तरह करें। मैं ज़्यादा यही समझता हूँ मेरे भाई मेरे पास खुद आके ना चल के आए, अच्छी बात होगी, उनको देखभाल की चीज़ लेके जाए, उनकी इज़्ज़त करूँगा, कदर करूँगा, उनके मुताबिक उनको इंशाल्लाह जामर दूँगा, उनको खाली नहीं भेजूँगा। भाईजान से यही बताएं सबसे पहले मंडी कहाँ गया है? सोमवार का दिन है आज। ये कहाँ पे लगी हुई है आज मंडी? मोहम्मदपुर मंडी लगी हुई है आज जो है ना, मतलब डेरा गाजी खान से कितना दूर है? कितनी? 50 किलोमीटर। 50 किलोमीटर है। ये कौन सा रोड है? कराची रोड। कराची रोड पे मंडी लगी हुई है। क्या डिमांड करें आज? और खुदा का खौफ करें यार, देने वाली बात करें, कितने के हैं फाइनल बताओ। अगर यही जामन डेरा गाजी खान की मंडी में होते कितने के होते हैं? 70,000। हाँ जी, जानवर से व्यापारी से सस्ता मिलता है, गाँव के लोगों से सस्ता मिलता है। हाँ जी, गाँव वाले लोगों से सस्ता मिलता है। फिर आप इतना क्यों कमाते हैं, रोज़ी क्यों करते हैं? आप थोड़ी रोज़ी जायज़ किया करें। अब 65,000 के हैं से अल्लाह के बंदे देखे, दोनों जानवर के 65,000 बता रहे हैं। आप चल रहा है कुर्बानी का सीज़न चल रहा है, आप इनके रेट मुनासिब जा रहे हैं, आप इनको लेने वाला कोई नहीं है। कुछ बात की बात छोड़ दो, अभी की बात करो। हाँ जी, 60,000 दोनों का बता रहा है। 60,000 30,000 का ये जानवर बता रहा है। अलहमदुलिल्लाह जानवर भी देखे अच्छे जानवर है। उम्र क्या है इनके? 4 महीने के माशाल्लाह। उम्र बिल्कुल सही बता रहा है। डब्बा लड़ी में माशाल्लाह जानवर आ रहे हैं। ये जानवर जिस दोस्त को चाहिए ना रब्ता करें, इंशाल्लाह ये जानवर आपको दोनों कार्गो भी हो जाएंगे, आ जाएँ, अच्छी बात होगी। तकरीबन इनका वज़न क्या होगा? 32 किलो जिंदा। अच्छा ठीक होगा। आपको बाकी ये 2 जानवर भी आपको दिखा रहा हूँ। ये 2 माशाल्लाह लाख के जानवर अल्हम्दुलिल्लाह आ रहे हैं। ये भी छोटे जानवर है, 2025 से कुर्बानी के लिए। चीज़ें देखें माशाल्लाह, छोटा बड़ा साइज़ में आपको मुख्तलिफ साइज़ अल्हम्दुलिल्लाह आपको दिखा रहा हूँ। मैं तो यही कहूँगा मेरे भाई, आपको जो मंडी बेहतर लगते ना, आप उसी दिन आ जाएँ, उसी दिन इंशाल्लाह आपको मुनासिब जानवर इंशाल्लाह मैं अपने भाइयों को लेके दूँगा। क्योंकि साफ बात है, जो इतना दूर से आते हैं ना, उनको आपके उनके शहर से ना चीज़ मुनासिब सस्ती वारे की मिलनी चाहिए। इनकी क्या डिमांड करें? इनकी देने कितने के हैं? 45,000 के, मतलब 22,500 का एक जानवर ये मिलेगा। उम्र क्या है? 3 महीने। आप सच में बात बताना, आज का मंडी की क्या सूरत हाल जा रही है? ठीक है। सुबह का कोई सेल किया है? सुबह का 3 सेल किए हैं माशाल्लाह। और देखें सुबह का कहते हैं 3 सेल किए हैं और मंडी ठीक है, मुनासिब महंगी है। अच्छा सही है, मतलब बारह के जानवर मिल रहा है। देखें आपके सामने के बाद माशाल्लाह पूछ के आगे बता रहा हूँ। अच्छा एक और भी, ये भी माशाल्लाह बच्चा आपको दिखा रहा हूँ। ये भी बच्चा माशाल्लाह चेक करना होगा। चीज़ें देखें माशाल्लाह। आज ना मैं आपको ओरिजिनल रेट आपको बताने लगा हूँ, भाइयों से पूछ के। हमेशा मैं आपको ना अपने तरफों रेट बताता ही नहीं हूँ।